चलो चलो डॉक्टर आवत है। हाँ हाँ आवत है डॉक्टर भैया क्या पता हो खिड़की में यार तू हूँ बापा पता नहीं कहाँ कहाँ उड़ी जा तो कम से कम हॉस्पिटल हम तो आराम जल्दी बनाओ। हाँ आवत है डॉक्टर हम तो डॉक्टर परेशान हो गए पापा पकड़ चल पकड़ यार तू हमारे सब्र का इम्तिहान लिया था मरबे ते अरे तुम्हें कैसे मार सकी था चलो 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 बैठो बैठो ये बैठो अरे तू तो लेट गए हो बैठे कहाँ अच्छा चलो लेट गए तो लेटे रहो तो बताइए लेटा रहो लेटे कैन तो बैठ गए लेट ही जावे से बढ़िया लेट जाओ क्या करते अच्छा ना बप्पा खांसी हो ना बप्पा अरे यार तुम एकदम से भगबेल हो रहे क्या अपने पापा को बांध के रखे हो? अरे तो डॉक्टर साहब हम भगवेलर हैं तो अपान तो रसरिया खोल के ही इज्जतियां बढ़ाई लियो और नहीं तो क्या? अरे कहाँ गए? बप्पा लियो इज्जत बढ़ावत रहो नीचे अरे रे खांसी हो ना निकलो इधर आओ। कहाँ गए अरे सही था डॉक्टर साहब ना खोलो लेकिन खोल दियो आप अरे यार मुझे क्या पता था भाई इनको इतनी तेज खांसी है यार पता। अरे उतरो सामान यार तू लग गयो अरे डॉक्टर साहब बतिया मान ली है होते ना अरे कहाँ गए अरे यार तुम्हारा खांसी है कि बवासीर यार इधर आओ। पता नहीं कौन खांसी हुआ बैठो ही बैठो हाँ बैठो लेट जाओ नीचवा तो नहीं चला है तुम डॉक्टर साहब अब फिर से लावे पड़ी बंदा है जाओ भाई क्या हो यार बात खराब है। उतरो नीचे चला गया पता नहीं डॉक्टर साहब बहुत पछतावा खोल का है एक काम करो इनको ले जाओ हॉस्पिटल में इलाज नहीं हो पाएगा इनको लेके जाओ। डॉक्टर साहब अब अपना सीढ़ी में उतर ना ही पाई है दिक्कत हुआ था अरे नीचवा आएगी यार नीचवा कैसे लेके जाए डॉक्टर साहब एक काम करो पापा ना हम तुम कस के पकड़ी था तू खास दियो मेरे एक बार धाई से नीचवा पहुंच जावा जाए खा दो अरे कहाँ गए भाई? अरे यार कहाँ कहीं डॉक्टर कहा था कि अब घर के बाहर जाओ तब कहा करी यार हम घर ले चल बे अरे लेके चली था और चलो आपकी तो और होम्योपैथिक से दवाई पापा कहाँ गया अरे वहाँ गो एकदम से ऊपर जाओ तू ही पड़ा रहो आवे कोई घरे तो खास के पहुंच जाओ